नाज़रीन ये है हमारे पास एसी, सिर्फ और सिर्फ सोलर की एक पेड़ पे चलने वाला जापानीज एसी की लाट पहुंच चुकी है, जिसको आप सोलर पे भी चला सकते हैं, वापडा पे भी चला सकते हैं और यूपीएस के ऊपर भी चला सकते हैं। आपके पास 1000 वाट का यूपीएस है और आपने एक बैटरी लगाई हुई है, तो आपका ये एसी उसके ऊपर आराम से चल जाएगा। और ये अगर आप 2.5 घंटे चलाते हैं तो ये आपका सिर्फ और सिर्फ 1 यूनिट खर्च करेगा। आपका कूलर जो है वो 2.5 से 3 एम्पियर लेता है, मगर ये वाला जो एसी है ये सिर्फ और सिर्फ 1.5 एम्पियर के ऊपर चलता है। 10x10, 10x12 के रूम साइज के लिए बेस्ट है। अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो हमारी ब्रांचेज हैं इस्लामाबाद, सियालकोट, लाहौर, मुल्तान, कराची, फैसलाबाद, गुजरांवाला में। यहाँ पर आप फिजिकली विजिट करके ले सकते हैं। अगर आपने डिलीवरी करवानी है तो पूरे पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन भी मौजूद है। अगर इनकी प्राइस की बात की जाए तो 22,500 रुपये से हमारे पास वैरायटी स्टार्ट हो रही है। 27,500 तक इनकी प्राइसेज है। आप ऑनलाइन ऑर्डर बुक भी कर सकते हैं, शो करके भी ले सकते हैं। ऑनलाइन ऑर्डर के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे सोशल मीडिया अकाउंट को फॉलो कर सकते हैं।